हेलो, हाँ जी, उमेश जी बोल रहे हैं। हाँ जी सर, नमस्कार। हाँ, नमस्कार जी। सर मैं बिहार मधुबनी डिस्ट्रिक्ट मधुआपुर प्रखंड उत्तरा से बोल रहा हूँ। हाँ जी सर। जी आप राम भरोसे जी बोल रहे हैं? हाँ जी, मैं राम भरोसे जी बोल रहा हूँ। हाँ सर जी, आपसे जो हम फेसबुक जरिए जो आपसे बात किए हाँ जी। और आपने जो हमको रास्ता बताए क्राइम ब्रांच का गौतम जी से हाँ जी। और अभिषेक जी से, हाँ जी। और बातचीत करने के बाद मेरे पास जो समस्या था, मेरा भतीजा खो गया था ठीक है। और आप लोग से आग्रह करने के बाद आप लोग जो हमारा काम किए, हाँ जी। उस काम का, आपके काम के जरिए हाँ जी। हमारा भतीजा किसी हाल में उसको बॉस वाला यूट्यूब के जरिए, फेसबुक के जरिए उस बॉस वाला ने इस बच्चा को उठा लिया ठीक है जी। और इस बच्चे को हमारे तक वह पहुंचा दिया। ठीक है जी। मैं आपके इस क्राइम ब्रांच से, उस गौतम जी से, उस अभिषेक जी से और राम भरोसे जी से मैं सारी दुनिया से कहना चाहता हूं, सारे बिहारी वासियों से कहना चाहता हूं कि अगर किसी आदमी को मेरे तरह अगर किसी तरह का दिक्कत हो हाँ तो जी। आप इन आदमी से संपर्क करें। ये लोग बहुत ही अच्छे हैं और हमारे साथ बहुत तसल्ली के साथ हमें बहुत धैर्य पूर्वक इन्होंने सांत्वना दिए और काम हमारा करवा दिए। ठीक है जी। तो आप। मैं सबसे, और मैं आपका भी आभारी हूं, और मैं जो भी भाई हमारे बिहार का सुन रहे हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूं कि खुदा न करे ऐसा कभी किसी को भगवान करे जैसा दिक्कत हो, अगर हो तो आप इन आदमी से मुलाकात जरूर करें, इनसे बात जरूर करें। ठीक है सर। ओके सर, धन्यवाद। आप हमेशा खुश रहिएगा, घर परिवार में सबसे मिलजुल के रहेगा। कोई चीज की अगर जरूरत पड़े, कोई चीज की दिक्कत हो तो जरूर संपर्क करिएगा गौतम जी से, अभिषेक जी से। बहुत अच्छे हैं, है ना। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। ओके जी, धन्यवाद। नमस्कार सर।